हम खबर आप तक पहुंचाएंगे। कराची में तेज हवाओं के बायस सिंडिकेट कस्टम हाउस और अजीजाबाद के करीब दरख्त गिर गए हैं। दरख्त गिरने से गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। स्टेडियम रोड समेत मुख्तलिफ इलाकों में 3 दरख्त गिरने से खातून समेत एक शख्स जख्मी भी हुआ है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। कराची से साकिब आलम हमारे साथ मौजूद हैं। साकिब, बताइएगा इन मुख्तलिफ हादसात के हवाले से। हाँ जी, बहुत शुक्रिया। कराची शहर में चलने वाली तेज हवाओं के सबब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में दरख्त गिरने के वाकयात पेश आए हैं। सिंध सेक्रेटेरिएट, कस्टम हाउस, इसके अलावा गुलिस्तान जौहर, स्टेडियम रोड, गुलशन इकबाल, DHA समेत अजीजाबाद के इलाकों के अंदर दरख्त गिरे हैं और इन दरख्त गिरने के वाकयात में एक खातून जो है वो जाबाक हुई है, जबकि एक शख्स जो है इसमें जख्मी भी हुआ है। दरख्त गिरने के वाकयात के अंदर मुतादिद गाड़ियों और जो घरों के स्ट्रक्चर, इसके अलावा जो ग्रिल्स होती हैं सड़कों पर लगी हुई, उनको भी जो है शदीद नुकसान पहुंचा है। जबकि महकमे मौसमियात का कहना है कि कराची शहर में मजीद तेज हवाएं जो है वो चलेंगी, जबकि रात में तेज बारिश का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया साकिब तमाम तफसीलात।